अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है सीब अली और आप देख रहे हैं मेरे चैनल दी टेक न्यूज़। फ्रेंड, इस चैनल में आप लोगों को बहुत सी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने जा रहे हैं एक गेमिंग कीबोर्ड को। फ्रेंड्स, ये जो देख सकते हैं आप, आज मेरे पास गेमिंग कीबोर्ड है। आज मैं इसको अनबॉक्सिंग रिव्यू करूँगा और ये एक बजट गेमिंग कीबोर्ड है। फ्रेंड्स, इसकी प्राइस है 2000 रुपीज़। अगर आप इस कीबोर्ड को बाय करना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप उधर से इस कीबोर्ड को बाय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इसके बॉक्स के ऊपर नज़र डाल लेते हैं। इसके बॉक्स के ऊपर हमें इसकी कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। ये एविडेन ब्रांड की तरफ से आता है, जो कि एक चाइनीज़ ब्रांड है। और इसके अंदर सस्पेंडेड की प्रेस देखने को मिल जाती है और रेनबो बैकलाइट भी देखने को मिल जाती है। इसका मतलब ये है कि आपको इसके अंदर कलरफुल लाइटिंग्स भी देखने को मिल जाएगी। और अगर हम इसकी साइड पे नज़र डाल लें तो इसके साइड पे आपको देखने को मिल जाती है इसकी थोड़ी सी और स्पेक्स आपको दिखा सकती हूँ। तो सिस्टम रिक्वायरमेंट्स इसके लिखे हैं विंडो XP, विंडो 7 और विंडो 8 पे ये कीबोर्ड चल सकता है। तो और इसके ऊपर कीबोर्ड के ऊपर कुछ भी नहीं लिखा। हम इसके बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसके बॉक्स को ओपन करते साथ ही हमें एक ये यूज़र मैनुअल देखने को मिल जाता है, जो कि फुल चाइनीज़ में है। इसको साइड पे रखते हैं और देखते हैं हम इसके अंदर हमारा और क्या देखने को चीज़ मिल जाती है। फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं हमें इसके साथ हमें ये कीबोर्ड देखने को मिल जाता है और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। तो हम इसके बॉक्स को साइड पे रख देते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कीबोर्ड है और ये माइक्रो USB केबल के साथ आता है। देख सकते हैं आप, पे दिखा दूँ। ये देख लें और कीबोर्ड आप देख सकते हैं काफ़ी प्यारा कीबोर्ड है। और इसके बैक पे हम देख ले तो इसके बैक पे हमें फुल मेटेलिक फिनिश देखने को मिल जाती है। फ्रंट ये स्टैंड भी आपको देखने को मिल जाता है, जिनकी मदद से आप इस कीबोर्ड को इस तरह रख भी सकते हैं ताकि आपको और अच्छी देखने को मिल जाए की प्रेसिंग। तो और इसके ऊपर अगर हम नज़र डाल लें तो इधर आपको इसके ब्रांड का फिर से आपको ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और ये आप देख सकते हैं कि इधर होम का ऑप्शन है, मैसेज का ऑप्शन है और ये सॉन्ग का ऑप्शन है। इधर फ्रेंड्स, इसके सबसे अच्छी बात यह है कि आप इधर से इसके म्यूज़िक ऑन ऑफ भी कर सकते हैं और अगर म्यूज़िक आपने चेंज करना है तो वो भी आप यहाँ से ही कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छी फीचर्स है इसमें डाले हुए। तो फ्रेंड्स, इसको हम चला के चेक कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, मैंने इस कीबोर्ड को अपने PC के साथ कनेक्ट कर लिया है, आप देख सकते हैं। और मैं आपको इसकी लाइटिंग दिखा सकता हूँ। ये देख सकते हैं आप, अगर इस बटन को प्रेस करें तो इसकी लाइटिंग ऑन हो जाती है। इसकी लाइटिंग आप खुद देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी लाइटिंग्स है, काफ़ी लो नहीं है, काफ़ी हाई, काफ़ी अच्छी लाइटिंग आपको मिल जाती है देखने को। और ये कलरफुल लाइटिंग है। और फ्रेंड्स, यही कीबोर्ड है, आप देख सकते हैं इसकी लाइट्स। ये कीबोर्ड काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल जाता है इस प्राइस रेंज के अंदर। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये कीबोर्ड अच्छा लगा है तो आप मुझे कमेंट्स में लाजमी बता दीजिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपने इस कीबोर्ड को बाय करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। दराज.pk पे मैं आपको लिंक प्रोवाइड करूंगा, क्योंकि दराज.pk पे अवेलेबल है। तो अगर आपने ये कीबोर्ड दराज.pk से बाय करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूँगा, आप वहाँ से इस कीबोर्ड को बाय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। तो अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़।